दोस्तों, एक बिल्ली होती है। वो अपनी मालकिन के साथ एक घर में रहती है। वो दोनों काफ़ी अच्छे से रह रहे होते हैं। तभी उसकी मालकिन एक और बिल्ली ले आती है और अपनी पुरानी बिल्ली को टाइम नहीं दे पाती। उसकी पुरानी बिल्ली काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाती है और जंगलों में भाग जाती है। और काफ़ी गहरे जंगल में जाने के बाद एक सांप उस पे हमला कर देता है। दोस्तों, सेकंड पार्ट के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें।